तो गाइस लीन करने के टाइम ये 2 चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। एक आपका बाइक का स्पीड और 2 सड़क का और आपका टायर बाइक का टायर का लेंथ। अगर ये दोनों चीज़ इधर-उधर हुआ तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है। इधर ही कुछ ऐसा ही होता है, टायर सड़क का टायर का लेंथ जो है गलत चला जाता है और राइडर जो है क्रैश हो जाता है। तो गाइस ऐसे और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और चैनल के अंदर विज़िट ज़रूर करना।